चलो गाइस, तो तुम्हारा बात थाने रेलवे स्टेशन पे है और तुम्हें एक खास बात बताना चाहता हूँ मैं। देखो, मैं अभी आया था इधर, आधे घंटे से हूँ मैं, और इतने टाइम तक मैं इधर क्यों रुका हूँ? कोई तो बड़ी वजह होगी, ये तो तुम समझ ही सकते हो। तो अभी देख सकते हो आप इधर, अभी एक कुत्ते की इधर मौत हो गई, देख सकते हो आप। तो मैं तुमको यही बताना चाहता हूँ, इधर अगर आओगे तो तुम एकदम ध्यान से रहना। ऐसा ट्रेन विन के बीच में आने का नहीं, ट्रेन रुकेगी तभी चढ़ने का। बोलते ना, स्टे सेफ। तो यही मैं तुमको बोलना चाहता था। नहीं तो डेली इधर कितने कुत्ते मरते हैं, समझ रहे हो? तो उसमें आप भी हो सकते हो। तो खुद का ख्याल रखो, मैं इतना ही तुमको बोलना चाहता था और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। चलो फिर निकलो, बाय।